बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, वेलकम टू आसिफ इन्वर्टर रिपेयरिंग वर्कशॉप। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि वेल्डिंग मशीन है MMA 400। इसके अंदर क्या मसाइल हैं और उनका क्या हल है। BMS की वेल्डिंग मशीन है जी, बट मशीनरी स्टोर। तो इसके अंदर हम देखते हैं जी कि क्या क्या मसाइल हैं और उनका क्या सलूशन है। ये देखें जी, इसमें ये आपको नज़र आ रहे हैं कैपेसिटर घूम रहे हैं फ्री। इसको हम जो लगा हुआ है कैपेसिटर उसको भी निकालते हैं और इसकी पावर ऑन चेक करेंगे। हम इसको फॉल्ट चेक करेंगे चीज़ों का और आपके साथ इसकी तफसीलात शेयर करेंगे। दोस्तों, ये दोनों कैपेसिटर ख़राब हैं, ये दोनों हमने निकाल दिए हैं बाहर। एक तो फिज़िकल आपको नज़र आ रहा है और दूसरा डेड है। दूसरा जो कैपेसिटर है वो शक्ल से तो ठीक नज़र आ रहा है, लेकिन ये अपनी कैपेसिटेंस बरकरार नहीं रख सकता। ये बिल्कुल जो है ना वो डेड है। तो अभी ये दोनों हमने जो नए लगा दिए हैं, ये आप देख लें। 680 UF के हमने कैपेसिटर लगाए हैं दोनों, और ऑलरेडी जो इसके अंदर लगे हुए थे वो 508 UF के लगे हुए थे। अभी इसके हम पावर ऑन करेंगे और पावर ऑन करके आपके साथ इसका रिज़ल्ट शेयर करेंगे। ठीक है जी, वेल्डिंग इसकी ठीक हो गई है। फुल करंट के ऊपर एक दफ़ा इसकी वेल्डिंग आप देख लें जी। ज़बरदस्त वेल्डिंग हो गई है जी माशाल्लाह। अभी ये बिल्कुल रेडी हो चुका है और परफॉर्मेंस इसकी जो है ना बहुत अच्छी हो गई है। तो आपको भी ऐसी परफॉर्मेंस चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको बेहतरीन सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।